हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। हमारी जो आज की रेसिपी है ना वो आप सबकी फेवरेट होने वाली है। आज हम बना रहे हैं चिकन ऑलमंड, जो कि बहुत ही कम बजट में बनेगा। जो बाहर से हम रेस्टोरेंट से मंगवाते हैं वो बहुत एक्सपेंसिव पड़ता है हमें। ये हमारे पास 200 ग्राम चिकन है जिसको हमने क्यूब शेप में कट किया हुआ है। इसमें 1 टेबल स्पून हम सिरका और 1 टेबल स्पून हम सोया सॉस डालेंगे। हाफ टी स्पून काली मिर्च पिसी हुई, हाफ टी स्पून नमक, और ये 2 से 3 जवे थे लहसुन के जो हमने पीस लिए वो डाल देंगे इसके अंदर। और अंडे की सफ़ेदी डालेंगे हम इसके अंदर। और 2 टेबल स्पून हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे इसके अंदर। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके हम मैरिनेट होने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए। अब हम एक पैन में 3 टेबल स्पून ऑयल लेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम इसमें बादाम डाल देंगे। ये हमारे पास 20 से 25 बादाम है। बादाम को हम लाइट ब्राउन सा रोस्ट करेंगे। बादाम रोस्ट हो गए हैं, अब हम इनको निकाल लेते हैं। अब इसी ऑयल में हम चिकन फ्राई करेंगे। 3 से 4 मिनट हम चिकन को फ्राई करेंगे। इसको 80% हमने तकरीबन कुक करना है। चिकन फ्राई हो गई तो हमने चिकन को निकाल लिया। अब हम इसी पैन में एक हमारे पास शिमला मिर्च थी क्यूब शेप में कट की हुई, वो डाल दी। और एक प्याज था हमारे पास कट किया हुआ क्यूब शेप में, वो डाल दिया हमने। और 2 गाजरें थी, गाजरों को हमने कट करके उनको नमक वाले पानी में बॉईल कर लिया था। और हाफ प्याली हमारे पास मटर थे, उनको भी हमने बॉईल किया हुआ है नमक वाले पानी में। सारी वेजिटेबल्स डालने के बाद हमने इसके अंदर 1 गिलास यखनी का डाल दिया और इसके अंदर चिकन फ्राई किया हुआ डाल दिया। 1 गिलास हमने इसके अंदर यखनी का डाला और 1 गिलास पानी का डाला ताकि जो 20% चिकन में कसर है वो अच्छे तरीके से पक जाए। और 1 टेबल स्पून सोया सॉस, 1 टेबल स्पून सिरका, हाफ टी स्पून काली मिर्च पिसी हुई, हाफ टी स्पून नमक डाला हमने इसके अंदर। अब हाफ प्याली में हमारे पास हाफ प्याली पानी था, उसमें हमने 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालकर अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया, वो डाल दिया इसके अंदर। और ऊपर से जो हमारे पास बादाम रोस्ट किए हुए थे वो डाल दिए। अब हम इसको 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता। चिकन आलमंड तैयार है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमें सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करें।